साइड पे नहीं ना, कभी इधर कर, एक उधर मार, एक उधर, एक पीछे, एक पर, इस तरह मार, ठीक है? अच्छा चल ठीक है। और नहीं हो गई है। 1 2 चुप हो जाओ। 1 2 3 तो एक्सप्रेशन दे। फिर से मुंह खोल मुंह खोल मुंह खोल। फील नहीं आ रहा, 1 मिनट ठहर जा। नहीं मुंह से मैं अगर मुंह खोल के करूंगा मैं तो मैं थोड़ा सा मुंह खोल ना। सॉरी वो नीचे मैंने ठोड़ी पे लगा दिया, सॉरी। एक दफा करना सिर्फ उसको, यूं बस यूं, नहीं यूं बस, ये और ये देना बस। ये क्या चीज है यार तू कर ना यार, ये चीज है तू कर। हाँ कर ले यार तू दे। 3 गो। ये गो की आवाज आएगी ना तेरी, गो ना बोल। गो के बाद या 2 सेकंड रुक जा, फिर कर दे, ठीक है? 2 3 गो। ये टूट गई है क्या? टूट गई है, टूट गई है। निकल गई यार जिगर तू बहुत जज्बाती यार, ये इसको स्टॉप करो। ये लगा ओवर एक्टिंग करनी है मैंने इसमें। हाँ ओवर एक्टिंग करनी है। स्टार्ट है। ज्यादा ओवर कर गया, जोर की बात है, फीलिंग भी आनी चाहिए। ये पहले रेडी है। थोड़ी ऊंची चीख मारियो। तू पहले निकल गया।